उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे, मैं भी खैरियत से हूँ। आज मैं बनाऊँगी ग्रिल चिकन। ये मेरे पास 2 रेसिपीज़ हैं, मैं एक ही बनाऊँगी। और इसके लिए मैंने यहाँ फ्राई पैन में जो है थोड़ा सा ऑयल रख दिया है। तो अभी भी चिकन अपना जो है इसमें डालूँगी 1 पीस। ऐसे इसको डाल दें। मैंने इसका गैस लो कर दिया था, तो अब ये एक तरफ से अभी फिर हाई कर दूँगी। जो मेरा फ्राइंग पैन जो है वो थोड़ा जल रहा था, इसीलिए तो भी इसको एक साइड से पका के फिर दूसरी साइड से पकाऊंगी और लो फ्लेम पे रखूँगी कुक होने के लिए। अब इसकी साइज जो है मैं चेंज कर दूँगी। देख सकते हैं कि एक तरफ से थोड़ा सा जो है इसने कलर अपना चेंज किया है, तो अब ये इस तरफ से भी पक जाए। इसको मैं कवर करने लगी हूँ कि इसकी बहुत छींटें आ रही हैं जो ऑयल की है ना, इस वजह से। तो अब वो दूसरी तरफ से भी सही तरह से जो है इसकी कुकिंग हो जाए तो फिर मैं आपको दिखाती हूँ। दूसरी तरफ से भी इसने अपना कलर जो है वो चेंज कर लिया होगा। अभी मैं इसको टर्न ओवर करती हूँ। हाँ, फिर ऐसे हो गया। अब इसको जो है वो स्लो आंच पे मैं पकाऊंगी तकरीबन 15 मिनट के लिए। तकरीबन 2-4 मिनट हुए हैं इसको कुक होते हुए एक साइड से। अब इसको मैं इसकी साइड पे चेंज कर लूँगी। ये मैंने मैरिनेट किया है सिर्फ सॉल्ट, वाइट पेपर और थोड़ा सा गरम मसाला इसमें मैंने डालना है और लहसुन, दैट्स इट। और कोई इसमें चीज़ नहीं डाली है। तो अब इसको 2-3 मिनट के लिए मैं और पकाऊंगी इस साइड से कवर करके। एक साइड से उस साइड से भी पक चुका है। और इसको मैं दोबारा से इसको पलट लूँगी। तो ये तकरीबन कुक हो गया है। ये ऑलरेडी कुक हो चुका है तकरीबन, लेकिन मज़ीद इसको मैं भून लूँगी। चिकन जो है बिल्कुल गल गया है, क्योंकि मैंने इसमें वाइट विनेगर भी डाला था। पता नहीं मैंने आपको मैरिनेट में बताया कि नहीं, तो वो उसकी वजह से अच्छी तरह से गल जाता है। ये ऑलमोस्ट रेडी है। अभी मैं इसकी प्लेटिंग करूँगी। मैं आपको दिखाती हूँ। गैस को ऑफ कर देते हैं एंड इसको मैं जो है वहाँ पे रख देती हूँ। तो ये मेरा ग्रिल चिकन जो है वो रेडी है। आप भी प्लीज़ इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और खा के बताइएगा कि आपको कैसा लगा। तो दुआओं में याद रखिएगा। थैंक यू, बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।